So before all the other media personalities would ask you a question, my name is Prerna. I'm from Radio Mirchi. I'm quickly going to ask you a question. First of all, why 4 years, Mrikdeep? Why 4 years? Why did you take so long to actually, you know, come up with the sequel? The first part was so amazing. Four years is too much. Hello, hello. यार शुरुआत में तो कम से कम अच्छे सवाल पूछो ना. ये तो सैड सैड सवाल है यार. चेक कर रहे इसका मैं बाद में जवाब दूंगा. पहले अच्छे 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 सवाल ये पूछ सकती हूँ कि सर आपकी हंसी इतनी खूबसूरत कैसे है, वो कौन सा टूथपेस्ट लगाते हैं? I'm really excited कि ये फिल्म आ रही है. हाँ नहीं, सी द थिंग इज दैट वी टुक सम टाइम टू, सिंस एज यू सेड दैट इट्स अ लव्ड फिल्म द फुकरे फर्स्ट पार्ट. So we made sure that we don't come out with anything and take people for granted. So हमने स्क्रिप्ट पे काफी टाइम लिया, मी एंड विपुल द राइटर. सो अभी जवाब नहीं दे पा रहे, आपने उसको इतनी उनकी तारीफ कर ली बिगनिंग में उनके हंसी के बारे में. इसका मैं क्या बोलूं? Absorb it, absorb it. हाँ नहीं तो बस यही है, ये यही जवाब है कि we wanted it to be special, we wanted it to be double the fun. Double the मजा, so that's why we took double the time to make it. Nice. And Fukre 3 की demand हो उसके बाद. अरे चलो यार. अब सवाल का बारी आएगी तब बोल. बाबा जी से पूछो तुम पहले कि Fukre 3 कब आने वाली. बाबा जी होगी. बाबा जी ने बोला हुआ है. रितेश सर आपसे एक सवाल है कि बहुत amazing check. बहुत अमेजिंग रिस्पॉन्स है ट्रेलर का एंड ओब्वियसली एक्सपेक्टेशंस बढ़ जाती हैं और इस साल जितनी सारी फिल्में निकली हैं सबके साथ ऑफ कोर्स एक्सपेक्टेशंस होती हैं. विद दिस व्हाट डू यू थिंक आर द एक्सपेक्टेशंस ऑफ द पीपल, आर दे गोना बी मेट विद, हाउ इज व्हाट इज गोइंग ऑन इन योर हेड राइट नाउ एज फार एज फॉर ग्रेट रिटर्न्स इज कंसर्न्ड? यू नो ऑफ कोर्स फर्स्ट ऑफ ऑल गुड इवनिंग एवरीबॉडी, थैंक यू फॉर कमिंग. या आई मीन ऑफ कोर्स द एक्सपेक्टेशन इज एग्जैक्टली लाइक व्हाट आई मीन, आई थिंक वी ऑल मतलब जिन्होंने पहली फिल्म देखी थी they really liked it, they enjoyed it and the feedback loved we got, it yeah. loved it. And hame us time we had no idea ki we are going to make a sequel, but I think the when all of them started writing feedback, especially when we started coming on TV, you know, because theater mein it was a new film that time, so there was not that much footfalls, but I think the love for it grew even more. And when it started coming on TV suddenly on our timelines because of social media, it started coming like, you know, we want to know more about these characters, they had invested in them, they loved them. So that's when we spoke to Mrig and said, why don't we think about taking the story forward? And Mrig was very clear that if I do something with it, it has to be organic where the story travels. So he came up in a few months with the script, and when we read it, we felt satisfied on reading that, okay, there's justice being done to the to part one. Not reading, sorry. On his narration, because Mrig bahut hi acha narrator hai. I think at the end of this, main usko bolunga puri script aap logo aaj narrate karne mein. But it's always happened with Mrig. कि जब भी वी गिव हिम सम चेंजेस और फीडबैक, वी वुड नेवर आस्क हिम टू मेल अस द फीडबैक, से यार आप वापस आइए और फिर से नरेट करिए. सो या वी वर वेरी हैप्पी विथ व्हाट हैपेंड विद द जर्नी इन Fukre Returns एंड वी फेल्ट सैटिस्फाइड दैट ओके देयर वाज अ सर्टेन हंगर टू व्हाट दीज कैरेक्टर्स कुड डू एंड वी स्टेड ट्रू टू दैट, यू नो. सो द फिल्म हैपेंस वन ईयर लेटर, सो व्हेन यू सी द फिल्म इट इज टेकन 4 years टू मेक, बट इट इज एग्जैक्टली अ ईयर लेटर इन टू द लाइव्स ऑफ द प्रिंसिपल कैरेक्टर्स एंड what happens. So basically we're going to have a mad, yeah, like even more mad time with Fukre Returns on the 15th of December. Chucha, this sawal's for you. You've become synonymous with Chucha and a couple of girls, I was just having a chat last night and we were like, acha trailer laga ye wo, pata hai ye sari puri film mein se na mera favorite character Chucha hai. So there's so many women out there who are actually who want you, but you want boli Punjaban. So I want to ask you, with this film और इतना जो पागलपन आपने क्रिएट किया है पूरी दुनिया में, दहशत फैलाई है, व्हाट डू यू वांट टू से अबाउट द कैरेक्टर, व्हाट एग्जैक्टली आर वी गोना एक्सपेक्ट आउट ऑफ यू? फर्स्टली गुड इवनिंग एवरीवन. आई थिंक सब मैनर्स दिखा रहे हैं. एक सेकंड, गुड इवनिंग एवरीवन. अब ये मॉरल साइंस की क्लास शुरू होने वाली है. चूचा, बट ऑब्वियसली जैसे आई डेब्यूट विद Fukre एंड जो चूचा है वो इट्स वन ऑफ द मोस्ट लाइक लवेबल कैरेक्टर्स for me as well, because it's very difficult to play firstly, and the amount of love we've all have got because of Fukre, it's just beautiful. Aur rahi baat pyar ki, to pehli se leke dusri tak jo ek tarfa pyar ki taakat hai bholi ke liye chucha ki taraf se, wo matlab badhti jayegi, aur I think ek tarfa pyar ki taakat isse zyada nahi ho sakti. And so yeah, it feels good here and it feels really really nice to play the part again, to become chucha again on screen and to be with everyone and perform. So yeah. Yeah, it's such a mad house. Like, सच में कभी-कभी लगता है कि आप लोग पिकनिक कर रहे हैं या फिल्म बना रहे हैं?
पिकनिक आओ कभी सेट पे पता चले. रिचा चड्ढा दिस सवाल इज फॉर यू. पिछली बार वाला जो डायलॉग है वो तो अब तक बहुत ही फेमस है. दल्ली हूँ दल्ली हूँ दल्ली हाँ दल्ली हूँ मैं. बट दिस टाइम यू हैव कम बैक विद अ वेंजेंस. आप जेल में थी आप वापस आई हैं. इस बार ये फुकरे जितने सारे हैं इनका क्लास कैसे लेने वाली है, इनकी केस कैसे लेने वाली हैं आप? बता दूं मैं बता दूं पिक्चर. हाँ मैं देख रही हूँ स्पॉइलर अलर्ट क्या. तो देखो वो घायल शेरनी की तरह जेल से निकली है तो बदला तो बनता है क्योंकि बहुत सताया है. मेरे धंधे बंद करवाए हैं, मुझे रोड पे ले आए हो. क्या लगा तुम्हें छोड़ दूंगी? मुझे तो लगा प्यार दोगे. चूड़ियां तोड़ रही है वो तुम्हारे लिए. ठीक है हैं सच्ची. हाँ शट अप. मंजोत सिंह पिछली बार आप बाबा जी से बहुत सारे सवाल पूछे आपने कि ये हो पाएगा प्लीज करवा देना प्लीज. इस बार और पिछली बार का दिल भी टूट गया था तो आर यू लाइक द सैड कैरेक्टर या फिर यार ऐसे तो मत बोलो. आई एम सॉरी मैं जस्ट पूछ रही हूं. लोग हंसते हैं मेरे डायलॉग्स पे यार. आप बहुत हॉट लग रहे हो ये महबूबा वाले गाने में. बाय द वे फियर्स लुक्स दिए आपने. थैंक यू सो मच. सुन लिया तुम तीनों ने? हॉट लग रहा हूं मैं. एंड ऐसी बात नहीं इस बार भोली जी ने टाइम ही नहीं दिया कि मैं लड़कियों पे ध्यान दूँ. इन्होंने बस पकड़ लिया हमें और मैं जस्ट बाबा जी से प्रे कर रहा हूँ कि बस हमें भोली जी से बचा लो. तो भोली जी खुद मैं ट्राई कर रहा हूँ कोई लड़की नहीं तो एंड में भोली जी से मैं बात कर लूँगा वो फ्री हुई अगर चूचा ने छोड़ दिया उनको. जी ठीक क्या करें. और आपने इनको लग रहा है भोली नहीं द्रौपदी है. जो भी गैम्बलिंग करेगा वो ले जाएगा. ऐसा नहीं है ब्रो. अब आप हमें छोड़ ही नहीं रहे हो तो क्या करें बताओ. थ्री इडियट्स कितनी बार देखी है आपने मंजू? जस्ट जनरली आस्क. No, but then do you have some apprehensions with regards to two big films coming before and after? Okay, no, I'll tell you why. I would have been apprehensive about it if we had not thought this through. It has been something we've been deliberating for quite some time, but looking at the genre of the film, so I know what Padmavati looks like. Okay, so it's massive, it's going to, inshallah, do very well and people will love it. Then you have Tiger. So I think what is happening is it's a festive period, it's an holiday period, it's a completely different genre. Now, for example, if Golmaal was coming, I would think that, okay, fine, it's a similar genre, it's funny, and it's going to attract. So there is, I think during those 3 weeks, which is over Christmas and New Year's, there are a lot of footfalls in the cinemas and people want an alternate screening. So they're not only going to watch one film. So if they have a good film, which is a different genre, they're going to watch both. So I feel, and that happened on Diwali, you saw two films doing extremely, Superstar also did very well. So did Golmaal. So I think there's enough room. We are coming 1 week before that film. And we are not aspiring to go on a large screen release like Tiger would or Padmavati. They'll go to 4,000, 5,000 screens. We have no such ambition to go so wide. And I think staying true to what part one did and the love it got, I think we'll have an audience for this film. Would you like to go, would you go and watch it after seeing the trailer? I'll definitely have the meat. There you are. I think somebody else. Hello, Pulkit, hi. Mera question aapse hai. Pulkit, aapke jo poster hai, uspe tagline hai, going wild. Yes. So in real life, aap kabhi wild hue hain? My mom is here though. Every night, I'm very wild. Seriously? He goes to sleep at 8:30 with wild thoughts. Yes. Okay, Richa, आपसे भी question है. हमने trailer में देखा है एक scene में आप नागिन dress में हैं. तो भोली पंजाबन जो सबको अपने इशारों पे नचा रही है क्या उसको भी कोई नचा रहा है? नहीं नहीं मैं वो टीवी सीरियल के लिए ऑडिशन करने गई थी. नागिन शो है ना बहुत पॉपुलर. तो मैं उसके लिए फिल्म में उसके लिए ऑडिशन करने जाती हूँ. जेल से निकलने के बाद मुझे काम नहीं मिलता. मेरे धंधे वंदे बंद करा दिए इन्होंने. तो मैंने कहा नागिन सीरियल बहुत पॉपुलर है इसलिए मैं नागिन गेटअप में आई थी. सच्ची? अब तो वी हैव हर्ड मोनी रॉय इज आल्सो नॉट देयर सो शी इज गोना टू बी देयर ना. ओके
क्या हुआ, सब डर गए क्या? वो शर्मा गई पीछे, वो पूछ लो यार क्या बोल रहे हो। अरे संजीव नहीं, हाँ पकड़ो पकड़ो। हाय रिचा, फुकरे रिटर्न्स है, क्या क्या फुकरी चीजें करते हैं ये सब लोग? ये इतनी अच्छी आवाज से आप इतना शर्मा रही थी? मैं बिल्कुल नहीं शर्मा रही थी, मैंने संजीवनी को बुलाया था, वो माइक लेकर आ गई। फुकरे रिटर्न्स में हम लोग मैं करवाती हूँ, ये बेचारे क्या करेंगे खुद से, तो थोड़े स्कैम वैम करवाती हूँ। अब क्या है, हमने नए नोट यूज़ किए शूटिंग में, पुराने मिक्स, तो ऐसे ऐसे काम किया हमने फिल्म के अंदर, स्कैम है, ये लोग फंसते हैं, रिस्क मुझ पे नहीं आना चाहिए। इस बार जो आपने ट्रेलर में देखा उसके अलावा भी फिल्म में मैं कहूँगी एक बड़ा सरप्राइज़ है, तो वो अभी रिवील नहीं कर सकते, डायरेक्टर साथ ही में बैठे हैं, बट इस बार मुझे लगता है कि इट्स मच फनियर। ग्रेट, ऑल द बेस्ट, थैंक यू। We'll have one last question and then after that we'll just do the photo op. One last question, please. Hi, Richa ji. Hi. कैसे हो? ठीक। आप कैसे? शुरू किया तुमने अपना टीवी चैनल? आप, मैंने बोला था ना आप स्पॉन्सर करेंगी तो हम स्टार्ट करें। सपने देखती हैं आप? सपने सपने देखती हैं आप? जी देखती हूँ। तो अगर पूरे होते हैं आपके, और किस तरह के सपने देखती हैं आप? एक मेरा एक सपना था कि फुकरे रिटर्न्स मृग लिख दे, रितेश प्रोड्यूस कर दे और फिल्म बन जाए, वो आज आप सबके सामने पूरा हो रहा है ओरिजिनल कास्ट के साथ, जो कि आपने देखा है बाकी सब फिल्मों में कई बार चेहरे बदलते रहते हैं, एक दो चेहरे सेम रहते हैं, यहाँ पे हर एक किरदार सेम है और आप बिल्ला हलवाई तक बिल्कुल सेम है, वो इसको वैसे ही टॉर्चर करने वाले हैं, तो ये मेरा एक बहुत बड़ा सपना है जो पूरा हो गया। पंकज जी आप बताइए, आप जो भी एक्टिंग करते हैं आप अपनी छाप छोड़ जाते हैं, तो किस तरह का किरदार करेंगे आप और क्या कुछ धमाका करने वाले हैं यहाँ पर फुकरे रिटर्न्स पर? वही छाप छोड़ दूंगा फिर। पंकज सर के पास चार शब्द हैं जो बिल्कुल, आप कार्बन होता है ना दो पन्नों के बीच में जो लगाते हैं, उसका काम है छाप छोड़ना, ऊपर का मार्क नीचे कर दे। अच्छा। तो मैं फिल्म दर फिल्म पिछले फिल्म का मार्क अगली फिल्म में दे जाऊंगा, ये वादा है। विशाखा जी बहुत लंबे टाइम के बाद दिखाई देती है, हमने आपको फुकरे में देखा था, देना फुकरे रिटर्न में, मतलब मैं सिर्फ एक्सेल एंटरटेनमेंट के साथ ही काम करती हूँ, तो ये लोग हर दो तीन साल में मुझे बुला लेते हैं, मैं आ जाती हूँ। अली जी आप बताइए, बाल वाल कटा लिया आपने, कोई खास वजह? सबकी खबर है, मिल गया मुझे, थोड़े पैसे कमा लिए, हेयर कट ले ली, आई डोंट नो व्हाट्स योर क्वेश्चन, पूछो। कैसा रहा आपका एक्सपीरियंस नागिन के साथ में और लोगों के साथ में? अच्छा था, बहुत अच्छा था, इट वॉज नाइस, इट वॉज वेरी नाइस, मज़ा आया। हम लोग एक्चुअली क्या था ना कि दिस वॉज लाइक अ, वी यूज टू, या इट वॉज लाइक अ, इट वॉज नॉट लाइक अ रियूनियन, क्योंकि हम लोग तीन साल एक दूसरे से मिले हैं जुले हैं, अब काफ़ी चिल किया है, इट वॉज लाइक अच्छा यार वो फ्राइडे को शूट शुरू हो रही है, लेट्स गो, लेट्स हैव फन। रितेश जी एक आखिरी सवाल, हम ऐसा माने कि अब चार साल के बाद आपकी फुकरे रिटर्न आई है, तो अब ऑक्टोपस ऐसी भविष्यवाणी करे कि, या हम मीडिया वाले ऐसी भविष्यवाणी करे कि 2022 में आप फुकरे 3 लाएंगे? आप भले करिए लेकिन वो ट्रू होगा कि नहीं वो तो मृग ही बता पाएंगे, बट ऑफकोर्स अगर आपको ये फिल्म भी बहुत पसंद आई एंड वी कैन थिंक अगेन ऑफ अ स्टोरी, बिकॉज अगर आपको ये पसंद आएगी तो ही विल बी एबल टू मेक द थर्ड part of it, but of course it's characters which like said people love, they want to see more of them, we should continue doing that as long as organically the story can be told forward, but it shouldn't be forced ki yaar hame ek third part banana hai just for the heck of it, make it, no, I don't think that should be the agenda of anybody, I think it's a franchise which can keep going, we will take it. Richa, you want to ask something to him? Main bol rahi thi tu mujhe bahar milio, hum to roz hi milte hain. Yeah, I think somebody else also. Yeah, I think let them ask 2-3 more questions. All right, go for it. Somebody needs to give her a mic. Express. Express sunai diye. Ha ji ji mic aa gaya piche aap. Hi, I'm Priyanka. So, we've read that you will be starting shooting of your next Hollywood project. So, if you could talk about it a little bit.
I'll lose the project if I talk about it. But I'm really excited. I'm very excited. I've just finished one. You know, we've just had a wonderful release. Not here, but... is it true that it's a biopic? Yes, it is. Yes, it is. Thanks. Hi, Runa. Yeah. Hi. इसमें बहुत सारे लॉटरी की बात हो रही है आप लोगों में से कितने लोगों ने लॉटरी खेली है एक्चुअली और हारे या जीते हैं ओके मैंने दिवाली मेले पे सिर्फ लकी सेवन खेला है सबने जिंदगी की लॉटरी खेली है एक्टर बनने के सोचा वो बहुत बड़ी लॉटरी है मैंने एक्टिंग करना मैं बचपन में लोगों को देखता था लॉटरी खरीदते थे तो मैं छुप के जाके 5 रुपए की लॉटरी 10 रुपए की लॉटरी ऐसे खरीदता था मेरी मम्मी यहाँ बैठी है रोज चप्पल पड़ती थी मुझे उनसे Every time. Did you ever win it though? जूते पड़ते थे, फट जाती थी लॉटरी की टिकट. चेक करने की थोड़ी मेरे में होती थी हिम्मत. Any more questions? पुलकित जी, फुकरे रिटर्न के लिए एक्साइटेड हैं या टाइगर जिंदा है के लिए? छुपके छुपके क्यों बोल रहा है? देखिए, I'll be very excited when फुकरे रिटर्न का ओवरफ्लो goes into टाइगर. I'll be very excited. भी सपने देखते हैं यार तुमने सपना पूछा ना हेलो सारी फिल्में चलनी चाहिए ना मतलब मुझे समझ नहीं आ रहा बढ़ाते क्यों फिल्मों को हेलो आईपीएल थोड़ा ना पूछो पूछो और पूछो हेलो मेरे दोस्त की फिल्म है आई वुड लाइक टू विश हिम ऑल द बेस्ट अली इज माय वेरी क्लोज फ्रेंड टाइगर जिसकी फिल्म है सो इट्स एवरी फिल्म शुड वर्क या हेलो या रिचा ओवर हियर या आपने पहले भी संजय लीला भंसाली के साथ काम किया हुआ है तो आपका क्या टेक है ये पूरे पद्मावती के जो कंट्रोवर्सी हो रही है उस पर क्या कंट्रोवर्सी पद्मावती के लेकर जो कंट्रोवर्सी हो रही है अभी पहली बात तो मुझे आपको बताना पड़ेगा क्या हो रहा है क्योंकि हम लोग अपनी फिल्म में मसरूफ हैं जैसा कि होना चाहिए ओके ऋचा पद्मावती के खिलाफ प्रोटेस्ट किया जा रहा है हर जगह हर सिटी में बिना फिल्म को देखे करनी सेना एंड ऑल बहुत ही ज़्यादा प्रोटेस्ट हो रहा है क्या आपको लगता है लोगों को इतना जजमेंटल होना चाहिए फिल्म को लेके मुझे ये लगता है का पार्ट है अच्छा मैं जो भी कहूँ वो मुद्दा बन जाएगा तो मैं प्यार से कहती हूँ विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट मैं भी हिंदू हूँ और मुझे नहीं लगता इतना कच्चा होता है धर्म कि एक पिक्चर से टूट जाए और मुझे बिल्कुल और मुझे लगता है कि हिंदुस्तान की खासियत ये है कि हम डेमोक्रेसी हैं तो पिक्चर देख लें उसके बाद कुछ ऑब्जेक्शंस हों तो क्योंकि हमारे देश में एक बॉडी है जो फिल्मों को सर्टिफाई करती है तो वो पहले अपना काम कर चुकी है और मुझे अपने फेथ अपने कल्चर अपने ट्रेडिशन में इतना विश्वास है कि वो 2 या 3 घंटे की पिक्चर से हिलेगा नहीं बस थैंक यू सो मच थैंक यू सो मच रितेश सर ओवर हियर Russell from Movified. Yes, Fukre Returns, the trailer is looking amazing. We are looking forward to see it. Speaking about sequels, what are Excel's plans on Dawn 3? I was waiting that nobody asked this question. So the plans on it, like I said, any sequel or prequel or a third part of a franchise film, Dawn is again a character now. And I know how important it is because even if I put the trailer of Fukre on my timeline, I have only people asking me, Dawn 3 kab banayega? So I understand that even I'm eagerly awaiting, but I think we need to find the right script. Are we going to make it? Yes. When we are going to make it? Soon. But when, I don't know exactly. Like if you tell me, ki yaar banegi, ab banegi. But we are on due course. We have started thinking very seriously about it and we are toying with the idea. And I think we need to just justify that character. We will make it and hopefully, like I said, it'll be soon. But I have no more information to give you. Will Farhan be directing it also? Like I said, I have no more information to give you on that film. Thank you so much, guys, for asking very, very valid questions and some very, very, Thank very you. Valid Thank questions. Can I please ask Anurag Bedi, the head of Zee Music Company, to come on stage so that we can have a photo op with the entire cast, the producers, the producer, and the director of the film. Come.
Thank you so much, Ritesh Advani and Brick. Thank you so much. Thank you so much, Anurag, as well. Thank you so much, guys, for the photo of answering questions. I hope Fukre Returns makes a lot of money. A lot of money.